इस एरोप्लेन को बनाने के लिए आपको लेना पड़ेगा जीरोक्स का पेपर जिसका साइज होता है 4x4। ठीक है, तो देखो यहाँ पर उसके बाद करना क्या होगा, आप इस वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखिएगा। और हाँ, याद रहे अगर आप थोड़ा भी पार्ट को मिस्टेक करोगे ना, अगर एरोप्लेन का कुछ भी पार्ट मिस्टेक करोगे तो गाइस आपका जो एरोप्लेन है सही से नहीं उड़ेगा, तुरंत गिर जाएगा या फिर ऐसे तिरछा से गिर जाएगा। ठीक है, तो आप इस वीडियो में ना कुछ भी पार्ट्स मिस्टेक मत करना। देखो आधा से काम ज़्यादा हो चुका है, उनके बाद आप देखो जैसे जैसे मेरा हाथ का स्टेप को फॉलो करो वैसे वैसे आपका जो एरोप्लेन है बन जाएगा। याद रहे अगर छोटा से पार्ट्स आप मिस्टेक करोगे ना तो नहीं बनेगा।